शरारती चिंटू आज फुल मस्ती के मूड में स्कूल पहुंचा। तभी क्लास में टीचर आई और पढ़ाना शुरू किया। लेकिन आज कुछ अजीब था। टीचर बार बार छींक रही थी, आछी आछी। तभी टीचर ने एक जोरदार छींक मारी और पूरी क्लास में तूफान आ गया। किताबें उड़ने लगीं और कॉपियां हवा में घूमने लगीं। चिंटू चिल्लाया, ये तो सुपर पावर छींक है। चिंटू ने भी काली मिर्च सूंघकर कोशिश की, पर कुछ नहीं हुआ। तभी टीचर की अगली छींक से चिंटू की कुर्सी ही खिसक गई। टीचर भी हैरान थी। चिंटू बोला, मैडम, आपकी छींक में तो मैजिक है। टीचर ने अपनी नाक पकड़ी और छींक रोक ली। सब कुछ नॉर्मल हो गया। पूरी क्लास तालियां बजाने लगी। चिंटू ने सीखा कि मस्ती ठीक है, पर जादुई छींक से बचना ही बेहतर।